Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum 6th class. How are you? Hope you will be fine. We have started unit number 11, investigating sound, in which we have read about how does sound is produced and sound as a form of energy. Today's our topic is how does sound travel. How does sound travel? कि sound है वो सफ़र कैसे करती है. Have you ever noticed that if someone calls you, ठीक है, his or her voice reaches to you. How his or her voice reaches to you? कि आपने कभी नोट किया कि आपको कोई आवाज़ देता है तो उसकी आवाज़ आप तक कैसे पहुंचती है. एंड इफ़ समवन कॉल्स यू फ्रॉम अ सर्टेन डिस्टेंस, his or her voice will not reaches to you. कि अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा डिस्टेंस से आवाज़ देता है तो उसकी आवाज़ आप तक नहीं पहुंचती. ठीक है, ऐसा होता कैसे है कि साउंड ऑलवेज नीड्स अ मीडियम टू ट्रैवल एंड दिस मीडियम मे बी अ सॉलिड, लिक्विड और गैस. ठीक है, अगर आपको कोई आवाज़ देता है इट मीन्स कि हमारे इर्द गिर्द जो है वो हवा प्रेजेंट है. ठीक है, एंड इन द एयर पार्टिकल्स द वाइब्रेशंस ऑफ साउंड्स ट्रेवल्स एंड प्रोपेगेट टू यू. कि अगर कोई आपको आवाज़ देता है तो हवा में जो वॉइस के जो वाइब्रेशंस हैं वो ट्रैवल करती हुई आपके कानों तक पहुंचती हैं और आवाज़ आप तक पहुंचती है. एज साउंड इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी, सो द वाइब्रेशंस रीचेस टू यू बाय मूविंग ऑन द एयर पार्टिकल्स. ठीक है, हवा के जो पार्टिकल्स हैं उनके ऊपर साउंड की जो वाइब्रेशंस होती है वो मूव करती हुई आप तक पहुंच जाती हैं. सो साउंड ऑलवेज नीड्स अ मीडियम टू ट्रैवल. ठीक है, एंड दिस मीडियम मे बी अ सॉलिड, लिक्विड और अ गैस. ठीक है, एंड साउंड स्प्रेड इन ऑल द डायरेक्शन. जब आपको कोई आवाज़ देता है, ठीक है, व्हेन समवन कॉल्स यू, तो उसकी जो आवाज़ होती है ना वो तमाम डायरेक्शंस में क्या होता है, फैल जाती है. ठीक है, ऐसा किस लिए होता है क्योंकि आपके इर्द गिर्द हवा जो है ना वो मौजूद है, एक मीडियम मौजूद है और आवाज़ है वो तमाम डायरेक्शंस में फैलती हुई आपके कानों तक पहुंच जाती है. एंड द अदर थिंग इज़ हेयर, साउंड कैन नॉट ट्रैवल इन अ वैक्यूम. कि अगर मीडियम प्रेजेंट नहीं है तो साउंड जो है वो आप तक नहीं पहुंच सकती. ठीक है, नाउ स्पीड ऑफ साउंड इन डिफरेंट मटीरियल्स. कि हमने भी जो है ना, मैंने अभी आपको बताया है कि साउंड ऑलवेज नीड अ मीडियम टू ट्रैवल. मीडियम माइट बी सॉलिड, लिक्विड और गैस. So the speed of sound in different materials will be different. How it is different? In gas, molecules are apart. Molecules are apart means के गैस के molecules हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं. molecules उसके particles बहुत दूर दूर होते हैं, तो जो vibrations होती हैं sounds की उनको travel करते हुए ज़्यादा energy lose करना पड़ती है. That's why the speed of sound in air is 350 meters per second. ठीक है, हवा में जो आवाज़ की रफ्तार होती है वो 350 मीटर्स पर सेकंड होती है. क्यों? क्योंकि हवा के मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होते हैं, तो जब वाइब्रेशंस पार्टिकल्स के ऊपर मूव करेंगी तो वो ज़्यादा एनर्जी लूज़ कर देंगी, तो उसकी स्पीड आवाज़ में हवा की कम होगी. कॉन्ट्रेरी टू द गैस, इन द लिक्विड वाटर मॉलिक्यूल्स आर क्लोज एज कम्पेयर टू द गैस. ठीक है, यानी कि गैस के मुकाबले में जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स होते हैं ना वो एक दूसरे के क्लोज़र होते हैं. ठीक है, इसलिए आवाज़ की स्पीड जो होती है ना वो पानी में गैस से ज़्यादा होती है, 1500 मीटर्स पर सेकंड होती है. डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? कि आवाज़ की जो रफ्तार है वो गैस के मुकाबले में पानी में ज़्यादा होती है, लिक्विड के मुकाबले गैस के मुकाबले में लिक्विड में ज़्यादा होती है. एज इन लिक्विड मॉलिक्यूल्स आर क्लोज्ड एज कम्पेयर टू द गैस. गैसेस में मॉलिक्यूल्स दूर दूर होते हैं और जो लिक्विड होता है उनमें मॉलिक्यूल क्लोज होते हैं एज कम्पेयर टू द गैस. गैस के मुकाबले में मॉलिक्यूल्स क्लोज होते हैं, तो आवाज़ की रफ्तार जो होती है ना वो लिक्विड में ज़्यादा होती है, 1500 मीटर्स पर सेकेंड होती है. ठीक है, एंड इन सॉलिड यू कैन से इन स्टील मॉलिक्यूल्स आर वेरी क्लोज एंड टाइटली पैक्ड. आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि मॉलिक्यूल्स होते हैं ना ये सॉलिड में बिल्कुल पास होते हैं, टाइटली पैक होते हैं. इट मीन्स के जो वाइब्रेशंस हैं, ठीक है, वो बड़ी जल्दी से जो है ना वो
मूव करती हैं क्योंकि मोलिक्यूल्स एक दूसरे के पास हैं, ठीक है। एयर में क्या है, दूर दूर है इस तरह से। गैस में क्या है, सॉरी लिक्विड में क्या है, थोड़े पास होते हैं, लेकिन सॉलिड्स में बिल्कुल पास होते हैं। तो आवाज़ जो वाइब्रेशंस होती हैं इसमें से बड़ी तेज़ी से मूव करती हैं। सो द स्पीड ऑफ साउंड इन सॉलिड यू कैन से इन स्टील 6000 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। नाउ ओपन योर बुक एट पेज नंबर 115 एंड अंडरलाइन द डिफिकल्ट वर्ड्स। डिस्टेंस, ट्रेवल, मीडियम, मीडियम, डायरेक्शंस, डायरेक्शंस, पॉसिबल, पॉसिबल, एब्सेंस, प्रोपेगेशन, प्रोपेगेशन, ऑब्जर्व्ड, ऑब्जर्व्ड। नाउ एट पेज नंबर 116 materials, materials, depends, vibrations, particles, particles, quickly, quickly, obviously, obviously का मतलब होता है यकीनन, obviously। इट्स ऑल अबाउट योर लेक्चर। अच्छे से आपने इसको समझना है, रीड आउट करना है एंड लर्न द स्पेलिंग्स ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स। अल्लाह हाफिज़।